oh, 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 oh. ईमान फरोशो की तारीखी अदबल मुसन्नी पिनायतुल्लाम उस वक्त तो बालियान उस सलेबी लड़की के साथ जिसका नाम मोबी था साहिल की तरफ जाने वाले आम रास्ते से हट कर दूर जा चुका था उन इलाकों ऐसी वो अच्छी तरह वाकिफ था उसे मालूम नहीं था कि सोडानी फौज और उसके कमानदारों को सलाहउद्दीन अयूबी ने माफी दे दिए एक तो वो सुल्तान के अवताब से भाग रहा था और दूसरे ये वो मूवी जैसी हसीन लड़की को नहीं छोड़ना चाहता था वो समझता था कि दुनिया की हसीन लड़कियां सिर्फ मिस्र और सौडान में ही है मगर इटली की इस लड़की के हुस्न और दिलकशी ने उसे अंधा कर दिया था उसकी खातिर वो अपना रुतबा अपना मजहब और अपना मुल्क ही छोड़ रहा था लेकिन उसे यह मालूम नहीं था कि मूभी उससे जान छुड़ाने की कोशिश कर रही थी वो जिस मकसद के लिए आई थी वो खत्म हो चुका था वो मकसद तबाह हो गया था ताहम मूभी अपना काम कर चुकी थी उसके लिए उसने अपने जिस्म और अपनी इज्जत की कुर्बानी दी थी वो अभी तक अपनी उम्र से दुगनी उम्र के आदमी की अयाशी का जरिया बनी हुई थी बालियान उस खुशफहमी में मुबतला था कि मूभी उसे बुरी तरह चाहती है मगर मूवी उससे नफरत करती थी वो चूंकि मजबूर थी इसलिए अकेली भाग नहीं सकती थी वो इस मकसद के लिए बालियान को साथ लिए हुए थी कि उसे अपनी हिफाजत की जरूरत थी उसे बहरे रूम पार करना था या रॉबिन तक पहुंचना था उसे मालूम नहीं था कि रॉबिन और उसके साथी जो ताजिरों के भेस में थे पकड़े जा चुके इस मजबूरी के तहत वो बालियान के हाथ में खिलौना बनी हुई थी वो कई बार उसे कह चुकी थी कि तेज चलो और पड़ाव कम करो वरना पकड़े जाएंगे लेकिन बालियान जहाँ अच्छी सायादार जगह देखता रुक जाता उसने शराब का जखेरा अपने साथ रख लिया था एक रात मूबी ने एक तरकीब सोची उसने बालियान को इतनी ज्यादा पिला दी कि वो बेसुद हो गया उनके साथ जो सात मुहाफिज थे वो कुछ परेश हो गए थे मुबी ने देखा था कि उनमें एक ऐसा है जो जवान है और सब पर छाया रहता है बालियान ज्यादातर उसी के साथ हर बात किया करता था मुबी ने उसे जगाया और थोड़ी दूर ले गई उसे कहा तुम अच्छी तरह जानते हो मैं कौन हूँ कहाँ से आई हूँ और यहाँ क्यों आई थी मैं तुम लोगों के लिए मदद लाई थी ताकि तुम सलाहुद्दीन अयूबी जैसे गैर मुल्कियों से आजाद हो सको मगर तुम्हारा ये कमांडर बालियान इस कदर आयाश आदमी है कि उसने शराब पीकर बदमस्त होकर मेरे जिस्म के साथ खेलना शुरू कर दिया बजाय इसके के वो अकलमंदी से बगावत का मंसूबा बनाता और फतेह हासिल करता उसने मुझे अपने हरम की लौंडी बना लिया और अंधा धुंध फौज को दो हिस्सों में तकसीम करके ऐसी लापरवाही से हमला करवाया कि एक ही रात में तुम्हारी इतनी बड़ी फौज खत्म हो गई। तुम्हारी शिकस्त का जिम्मेदार ये शख्स है अब ये मेरे साथ सिर्फ अयाशी के लिए जा रहा है और मुझे कहता है कि मैं उसे समुंदर पार ले जाओ उसे अपनी फौज में रुतबा दिलाओ और उसके साथ शादी कर लूँ। मगर मुझे उस शख्स से नफ़रत है मैंने फैसला किया है कि अगर मुझे शादी ही करनी है और अपने मुल्क में ले जाकर उसे फौज में रुतबा दिलाना है तो मुझे ऐसे आदमी का इंतखाब करना चाहिए जो मेरे दिल को अच्छा लगे वो आदमी तुम हो तुम जवान हो दिलेर हो अकलमंद हो मैंने जब से तुम्हें देखा है तुम्हें चाह रही हूँ मुझे उस बूढ़े से बचाओ मैं तुम्हारी हूँ समुंदर पार चलो फौज का रुतबा और माल व दौलत तुम्हारे कदमों में होगा मगर उस आदमी को यही खत्म करो वो सोया हुआ है उसे कत्ल कर दो और आओ निकल चले उसने मुहाफिज के गले में बाहे डाल दी मुहाफिज उसके हुस्न में गिरफ्तार हो गया उसने दीवाना वार लड़की को अपने बाजुओं में जकड़ लिया मु भी उस जादूगरी की माहिर थी वो जरा परे हट गई मुहाफिज उसकी तरफ बढ़ा तो अकब ऐसी एक बर्ची उसकी पीठ में उतर गई उसके मुंह से आहे निकली और वो पहलू के बल लड़क गया बर्ची उसकी पीठ से निकली और उसे आवाज सुनाई दी नमक हराम को जिंदा रहने का हक नहीं लड़की की चीख निकल गई। वो उठी और इतना ही कहने पाई थी कि तुमने इसे कत्ल कर दिया है के पीछे से एक हाथ ने उसके बाजुओं को पकड़ लिया और झटका देकर अपने साथ ले गया उसे बालियान के पास फेंक कर कहा हम उस शख्स के पाले हुए दोस्त है हमारी जिंदगी उसी के साथ है तुम हम में से किसी को उसके खिलाफ गुमराह नहीं कर सकती जो गुमराह हुआ उसने सजा पा ली है बालियान शराब के नशे में बेहोश पड़ा था तुम लोगों ने ये भी सोचा है कि तुम कहा जा रहे हो मुभी ने पूछा समुन्दर में डूबने एक ने जवाब दिया तुम्हारे साथ हमारा कोई ताल्लुक नहीं जहाँ तक बालियान जाएगा हम वहीं तक जाएंगे और वो दोनों जाकर लेट गए दूसरे दिन बालियान जागा तो उसे रात का वाकया बताया गया मुबी ने कहा कि वो मुझे जान की धमकी देकर अपने साथ ले गया था बालियान ने अपने मुहाफिजों को शाबाश दी मगर उनकी ये बात सुनी अनसुनी कर दी कि ये लड़की उसे गुमराह करके ले गई थी और उन्होंने उसकी बातें सुनी थी वो मुबी के हुस्न और शराब में मदहोश होकर सब कुछ भूल गया मूभी ने उसे एक बार फिर कहा कि तेज चलना चाहिए मगर बालियान ने परवाह न की वो अपने आप में नहीं था भी अब आजाद नहीं हो सकती थी उसने देख लिया था कि ये लोग अपने दोस्तों को कत्ल करने से भी गरीज नहीं करते अली बिन ने न जाने क्या सोचकर उनका सोच न किया बगावत के बाद के हालात को मामूल पर लाने के लिए वो सुल्तान अयूबी के साथ बहुत मसरूफ हो गया था साहिल के कैंप से रॉबिन उसके चारों साथियों और छह लड़कियों को पंद्रह मुहाफिजों की गा... दो में कायरा के लिए रवाना कर दिया गया उनसे पहले रवाना हो चुका था कैदी ऊँटों पर थे और गार्ड घोड़ों पर वो मामूल की रफ्तार पर जा रहे थे और मामूल के मुताबिक पड़ाव कर रहे थे वो बेखौफ खतर जा रहे थे वहाँ किसी दुश्मन के हमले का डर नहीं था कैदी निहत्ते थे और उनमें छह लड़कियाँ थी किसी के भागने का भी डर नहीं था मगर वो ये भूल रहे थे की एक कैदी तरबियत याफ्ता जासूस है बल्कि ये लड़ाके जासूस थे उनमें जो ताजिरों के बेस में पकड़े गए थे वो चुने हुए तीर अंदाज और जन थे और लड़कियां महज लड़कियां नहीं थी जिन्हें वो कमजोर और जास समझ रहे थे उन लड़कियों की जिस्मानी दिलकशी यूरोपी रंगत की जाजबियत जवानी और उनकी बेहयाई ऐसे हथियार थे जो अच्छे अच्छे जाबिर हुक्मरानों से हथियार डलवा लेते थे मुआफिजों का कमांडर मिसरी था उसने देखा कि उन छह में से एक लड़की उसकी तरफ देखती रहती है और वो जब उसे देखता है तो लड़की के होठों पर मुस्कुराहट आ जाती है ये मुस्कुराहट उस मिसरी को मोम कर रही थी शाम के वक्त उन्होंने पहला पड़ाव किया तो सबको खाना दिया गया उस लड़की ने खाना न खाया कमांडर को बताया गया तो उसने लड़की के साथ बात की लड़की उसकी जबान बोलती और समझती थी लड़की के आंसू निकल आए उसने कहा वो उसके साथ अलादगी में बात करना चाहती है रात को जब सब सो गए तो कमांडर उठा उसने लड़की को जगाया और अलग ले गया लड़की ने उसे बताया कि वो एक मजलूम लड़की है उसे फौजियों ने एक घर से अगवा किया और अपने साथ रखा फिर उसे जहाज में अपने साथ लाए जहाँ वो एक अफसर की दाश्ता बनी रही दूसरी लड़कियों के मुतालिक उसने बताया कि उनके साथ उसकी मुलाकात जहाज में हुई थी उन्हें भी अगवा करके लाया गया था अचानक जहाज़ों पर आग बरसने लगी और जहाज जलने लगे उन लड़कियों को एक कश्ती में बैठा कर समुंदर में डाल दिया गया कश्ती उन्हें उस साहिल पर ले आई जहाँ उन्हें जासूस समझ कर कैद में डाल दिया गया ये वही कहानी थी जो ताजिरों के बेस में जासूसों ने उन लड़कियों के मुतालिक्दीन अयूबी को सुनाई थी मिसरी कमांडर को मालूम नहीं था कहानी पहली बार सुन रहा था उसे तो हुक्म मिला था कि एक खतरनाक जासूस है उन्हें कायरा ले जाकर सुल्तान के एक खुफिया महकमे के हवाले करना है उस हुक्म के पेश नज़र वो उन लड़कियों की या उस लड़की की कोई मदद नहीं कर सकता था उसने उस लड़की को अपनी मजबूरी बता दी उसे मालूम नहीं था कि लड़की की तुर्कश में अभी बहुत से तीर बाकी है लड़की ने कहा मैं तुमसे कोई मदद नहीं मांगती तुम अगर मेरी मदद करोगे तो मैं तुम्हें रोक दूंगी क्योंकि तुम मुझे इतने अच्छे लगते हो कि मैं अपनी खातिर तुम्हें किसी मुसीबत में नहीं डालना चाहती मेरा कोई गम ख्वार नहीं मैं उन लड़कियों को बिल्कुल नहीं जानती और उन आदमियों को भी नहीं जानती तुम मुझे रहम दिल भी लगते हो और मेरे दिल को भी अच्छे लगते हो इसलिए तुम्हें ये बातें बता रही हूँ इतनी खूबसूरत लड़की के मुंह से इस किस्म की बातें सुनकर कौन सा मर्द अपने आप में रह सकता है ये लड़की मजबूर भी थी रात की तनाई भी थी मिसरी की मर्दांगी पिघलने लगी उसने लड़की के साथ दोस्ताना बातें शुरू कर दी लड़की ने एक और तीर चलाया और सलाउद्दीन अयूबी के किरदार पर जहर उगलने लगी उसने कहा मैंने तुम्हारे गवर्नर सलाउद्दीन अयूबी को अपनी मजलूमियत की ये कहानी सुनाई थी मुझे उम्मीद थी कि वो मेरे हाल पर रहम करेगा मगर उसने मुझे अपने खैमे में रख लिया और शराब पीकर मेरे साथ बदकारी करता रहा उस वैशी ने मेरा जिस्म तोड़ दिया है शराब पीकर वो इतना वैशी बन जाता है कि उसमें इंसानियत नहीं रहती है मिसरी का खून खोलने लगा उसने पिदक कर कहा हमें कहा गया था कि सलाउद्दीन अयूबी मोमी ने फरिश्ता है शराब औरत से नफ़रत करता है मुझे अब उसी के पास ले जाया जा रहा है लड़की ने कहा अगर तुम्हें यकीन न आए तो रात को देख लेना कि मैं कहा हूँ वो मुझे कैद खाने में नहीं डालेगा अपने हरम में रख लेगा मुझे इस आदमी से डर आता है इस किस्म की बहुत सी बातों से लड़की ने उस मिसरी के दिल में सलाउद्दीन एयूबी के खिलाफ नफरत पैदा कर दी और वो पूरी तरह मिस्री पर छा गई, उसके दिल और दिमाग पर कब्जा कर लिया मिसरी को मालूम नहीं था कि यही उन लड़कियों का हथियार है लड़की ने आखिर में उसे कहा अगर तुम मुझे उस जलील जिंदगी से निजात दिला दो तो मैं हमेशा के लिए तुम्हारी हो जाऊंगी और मेरा बाप तुम्हें सोने की अशरफियों माला मालामाल कर देगा उसने उसका तरीका ये बताया मेरे साथ समुंदर पार भाग चलो कश्तियों की कमी नहीं मेरा बाप बहुत अमीर आदमी है मैं तुम्हारे साथ शादी कर लूंगी और मेरा बाप तुम्हें नहायत अच्छा मकान और और बहुत सी दौलत देगा तुम तिजारत कर सकते हो मिसरी को ये याद रह गया था कि वो मुसलमान है उसने कहा वो अपना मज़हब तर्क नहीं कर सकता लड़की ने जरा सोच कर कहा मैं तुम्हारे लिए अपना मजहब छोड़ दूंगी उसके बाद वो फरार और शादी का प्रोग्राम बनाने लगे लड़की ने उसे कहा मैं तुम पर जोर नहीं देती अच्छी तरह सोच लो मैं सिर्फ जानना चाहती हूँ कि मेरे दिल में तुम्हारी जो मोहब्बत पैदा हो गई है उतनी तुम्हारे दिल में पैदा हुई है या नहीं अगर तुम मुझे कबूल करने पर आमादा हो सकते हो तो सोच लो और कोशिश करो कि काहिरा तक हमारा सफर लंबा हो जाए हम एक बार वहाँ पहुँच गए तो फिर तुम मेरी बू भी नहीं सुन सकोगे लड़की का मकसद सिर्फ इतना सा था कि सफर लंबा हो जाए और तीन दिनों के बजाय छह दिन रास्ते ही में गुजर जाए उसकी वजह ये थी कि रॉबिन और उसके साथी फरार की तरकीबे सोच रहे थे उस कोशिश में थे कि रात को सोए हुए मुहाफिजों के हथियार उठाकर उन्हें कत्ल किया जाए जो नामुमकिन सा काम था या उनके घोड़े चुरा कर भागा जाए अभी तो पहला ही पड़ाव था उनकी जरूरत ये थी कि सफर लंबा हो जाए ताकि वो इत्मीनान से सोच सके और अमल कर सके इस मकसद के लिए उन्होंने उस लड़की को इस्तेमाल किया वो मुहाफिजों के कमांडर को कब्जे में ले ले लड़की ने पहली मुलाकात में ही ये मकसद हासिल कर लिया और मिसरी को मुंह मांगी कीमत दे दी मिसरी कोई ऐसा बड़ा रुतबे वाला आदमी नहीं था मामूली सा साहदेदार था उसने कभी ख्वाब में भी इतनी हसीन लड़की नहीं देखी थी कहा एक जीती जागती लड़की जो उसके तस्वरों से भी ज्यादा खूबसूरत थी उसकी लौंडी बन गई थी वो अपना आप अपना फर्ज और अपना मजहबी भूल गया वो एक लम्हे के लिए भी लड़की से अलग नहीं होना चाहता था उस पागलपन में उसने सुबह के वक्त तो पहला हुक्म ये दिया कि जानवर बहुत थके हुए लिहाजा आज सफर नहीं होगा मुहाफिजों और शतरबानों को इस हुक्म से बहुत खुशी हुई वो महाज की सख्तियों से उकताए हुए थे उन्हें मंजिल तक पहुंचने की कोई जल्दी नहीं थी वो दिन भर आराम करते रहे गपशप लगाते रहे और उनका कमांडर उस लड़की के पास बैठा मदमस्त तो होता रहा दिन गुजर गया रात आई और जब सब सो गए तो मिस्री लड़की को साथ लिए दूर चला गया लड़की ने उसे आसमान पर पहुंचा दिया सुबह जब यह काफिला चलने लगा तो मिस्री कमांडर ने रास्ता बदल दिया अपने दस्ते से उसने कहा कि इस तरफ अगले पड़ाव के लिए बहुत खूबसूरत जगह है करीब एक गांव भी है जहां मुर्गियां और अंडे मिल जाएंगे उसका दस्ता उस पर भी खुश हुआ कि कमांडर उन्हें ऐश करा रहा है अलबत्त उस दस्ते में दो अस्करी ऐसे थे जो कमांडर की इन हरकतों से खुश नहीं थे उन्होंने उसे कहा कि हमारे पास खतरनाक कैदी है ये सब जासूस है उन्हें बहुत जल्दी हुकूमत के हवाले कर देना चाहिए वजह सफर लंबा करना ठीक नहीं मिसरी ने उन्हें यह कह कहकर चुप करवा दिया कि मेरी जिम्मेदारी है कि जल्दी पहुंचूं या देर से जवाब तलबी हुई तो मुझसे होगी दोनों खामोश तो हो गए लेकिन वो अलग जाकर आपस में खुसुरसुर करते रहे बहुत प्यारे नाजरन दास्तान का पार्ट इलेवन मुकम्मल हुआ कोई गलती या शिकायत करनी हो तो प्लीज कमेंट करके बताए वीडियो पसंद आई हो तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर करे बेल आइकॉन ऑल पर करे ताकि फ्यूचर में आने वाली हर वीडियो पहले आप तक पहुँचे मिलते हैं इन अगली वीडियो में जजाक